डियर स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे सॉल्यूशन ऑफ सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस बाय मैट्रिक्स मेथड। सबसे पहले लेट द सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस बी लाइक ए वन एक्स प्लस बी वन वाई प्लस सी वन जेड equal to d1. Second equation a2x plus b2y plus c2z equal to d2. Third equation a3x plus b3y plus c3z equal to d3. So we have three equations, equation 1, equation 2 and equation 3. So we have system linear equation in three equations, just like first, second, third. So we can write the above system of linear equations in matrix as सबसे पहले matrix में लिखने के लिए उनके जो coefficients होंगे उसको एक मैट्रिक्स में लिखेंगे, वेरिएबल्स को सेकंड मैट्रिक्स में लिखेंगे और साथ ही जो राइट साइड के कोफिशिएंट होंगे उनको एक अलग मैट्रिक्स में लिखेंगे राइट साइड में। सो सबसे पहले कोफिशिएंट ऑफ एक्स वाई जेड इन थ्री इक्वेशंस। सो कोफिशिएंट ए वन बी वन सी वन, ए वन बी वन सी वन, फर्स्ट इक्वेशन के कोफिशियंट्स को रो वन में लिखेंगे, सेकेंड इक्वेशन कोफिशियंट ए टू बी टू सी टू, ए टू बी टू सी टू इसको सेकेंड इक्वेशन में लिखेंगे, सेकेंड रो में लिखेंगे, एंड थर्ड इक्वेशन जो कि ए थ्री बी थ्री सी थ्री उनको थर्ड रो में लिखेंगे। साथ ही वेरिएबल्स को x, y, z कुछ इस तरह से लिखेंगे इक्वल टू, साथ ही राइट साइड की जो कोफिशिएंट्स है नंबर्स कांस्टेंट d1, d2, d3 को कुछ इस फॉर्म पे लिखेंगे। सो विच इज इक्वल टू ए एक्स इक्वल टू बी, वेयर ए इज अ मैट्रिक्स ए वन बी वन सी वन, ए टू बी टू सी टू, ए थ्री बी थ्री सी थ्री, दैट इज कोफिशियंट्स मैट्रिक्स, एंड एक्स इक्वल टू वेरिएबल एक्स वाई एक्स वाई जेड, एंड मैट्रिक्स बी इक्वल टू डी वन डी टू डी थ्री। Now, Ax equal to B and A is matrix A1, B1, C1, A2, B2, C2, A3, B3, C3, and X equal to variable X, Y, Z, B equal to D1, D2, D3. In this case, there is three different cases arise. Number one, case number one, if determinant of A is not equal to zero, that is A is non-singular matrix, then the system of linear equation is consistent and has a unique solution. So अगर डिटरमिनेंट ऑफ ए नॉट इक्वल टू जीरो होता है सो हमारा सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन कंसिस्टेंट होगा, साथ ही हैज ए यूनिक सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा विच इज गिवन बाय ए एक्स इक्वल टू बी, देन कैपिटल एक्स इक्वल टू ए इनवर्स बी, where a inverse equal to use a formula
वन बाय डिटरमिनेंट ऑफ ए एडजॉइंट ऑफ ए. सो हमारा डिटरमिनेंट नॉट इक्वल टू जीरो होने पर सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन कंसिस्टेंट होंगे, साथ ही उनका वो एक यूनिक सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगा जो कि कुछ इस तरह से कैपिटल एक्स इक्वल टू ए इनवर्स बी एंड ए इनवर्स बराबर वन बाय डिटरमिनेंट ऑफ ए इनटू एडजॉइंट ऑफ ए. केस नंबर टू, इफ डिटरमिनेंट ऑफ ए इज इक्वल टू जीरो, दैट इज ए इज सिंगुलर मैट्रिक्स एंड adjoint of A into matrix B this equal to zero matrix. अगर determinant of A zero हो जाए and adjoint of A into B is not equal to zero, it is zero matrix, then system is inconsistent and has no solution. System is inconsistent and no solution. Case number third, if determinant of A is zero and adjoint of A into B is equal to zero matrix. In this case, system is consistent with infinitely many solutions. Now example, solve by matrix method. Equation is x minus 2y is equal to 4 and 3x minus 5y equal to 7. System of linear equation can be written as coefficients are 1 minus 2, 1 minus 2 and second coefficients are 3 minus 5, 3 minus 5 and variables. We have only two variables x and y written in this form, x, y equal to coefficients, right side is 4 and 7, 4 and 7. That is capital X, A x equal to B, where A is 1, minus 2, 3, minus 5. Now, determinant of A is equal to, after solve we get determinant of A is 1 which is not equal to 0, so system is consistent and has a unique solution which is given by Ax equal to B. So Ax x equal to A inverse B, where we use A inverse equal to 1 by determinant of A into adjoint of A. For adjoint of A, we need cofactors of matrix A. So, by definition, cofactors of A, we have A11 is 5, A12 is minus 3, A21 is 2, A22 is 1. Therefore, adjoint of A is equal to 5 minus 3, 2, 1 and their transpose. So, if we finally adjoint of A is 5 minus 2 minus 3 and 1. And we use A inverse equal to 1 by A adjoint of A.
सो इनवर्स इक्वल टू माइनस फाइव टू माइनस थ्री एंड वन. देयरफॉर वी पुटिंग वी यूज कैपिटल एक्स इक्वल टू ए इनवर्स इनटू बी. ए इनवर्स इज माइनस फाइव टू माइनस थ्री वन एंड मैट्रिक्स बी इज फोर सेवन. आफ्टर सिंप्लीफाई वी हैव माइनस सिक्स माइनस फाइव विच इज इक्वल टू एक्स एंड एक्स इज वेरिएबल एक्स एंड वाई. कंपेयरिंग दिस लास्ट इक्वेशन सो वी हैव एक्स इक्वल टू माइनस सिक्स एंड वाई इक्वल टू माइनस फाइव विच इज द रिक्वायर्ड सॉल्यूशन ऑफ द गिवन सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल. ओके.